मैं कर रहा हूँ। एक बार तो बस दीदी से लगाता हूँ, बस दीदी और फोर्स से लगाता हूँ। ऐसा तो आपको पता है कि मैं स्पोर्ट्स 9 की वीडियो डालता हूँ, उसकी वीडियो भी जल्दी आ जाएगी गाइस। पर आप ड्राइजन की तो देखो, मैं ड्राइजन की पहले भी डाली हुई है, आधी से ज़्यादा वीडियो को डिलीट कर चुका हूँ। ये क्या है वो पर कुछ ग्राफिक्स कम करने पड़ेंगे यार। आपको लैगी दिख रहा होगा फोन में, आपको बता देना मुझे कि मैं शायद लैगी हो रहा है फोन मेरा। सबसे पहले कर ही देता हूँ। कस्टम में गया, टेक्सचर मीडियम कर देता हूँ के अंदर से इतनी जरूरत नहीं है। शैडोज बस आपको ब्रेक लगी है। मारती सुपर ऐसे साउंड कम कर, आपको ज़्यादा लग रही होगी ना, सही है। से ये रहा बात हो मेरी, आपको कितना नीचे सब्सक्राइब का वो होगा, उसको दबा के देखो, वो ना बाद में ग्रेड हो जाएगा, पहले वो हैरान हो गया। अब जरूर देखना प्लीज, उसको मुक्का मार मार के सब्सक्राइब करो। सबसे पहले तो वीक मारना से आप मुझे बता, आप सब्सक्राइब तो करो कि आप फ्रेंड्स हो गए। कौन सी इससे करें, इससे करें, इससे तो मैं नहीं करूँगा, सारी जिंदगी नहीं करूँगा। सुब्रम किससे करें, ये मॉडिफाइड नहीं आती, पर इससे करके देखते हैं एक बार के लिए तो कुछ नहीं होता। इसके पेंसिल में उठाई हुई है, कान पूछ के अच्छे लगते हैं। देखो देखो मेरी वीडियो 5 मिनट की हो चुकी है, बड़ी होगी हो जाएगी, तो एक बार तो कुछ नहीं होता। एडिट पिक मैं ही कर दूँगा, मैं ही कर दूँगा, होने तो बड़ी एक बार तो।
गैस पोल लाइन के भी मैं बड़ी बनाती। आज आपको कल मेरी जो वीडियो आएगी पबजी की चाहिए ना, उसको मैं बता देना कौन सी गेम की चाहिए, एसपोल की चाहिए, पबजी की चाहिए, या कल भी ट्राई जोन की चाहिए। स्टैंड वाला तो मिल ही जाना है। अब तो 7th आ गया। अगली बार ना सुपर एम के 5 लेंगे क्योंकि इतनी मॉडिफाई नहीं है, ये मुस्टैंग जीती लेंगे। गाड़ी की कमी नहीं है इसलिए आज हम पोस्ट लेंगे, कमी हो ही पड़ी है। ऑफ रोड गाड़ी है मेरे पास, हर टाइप की गाड़ी है। अब सबसे पहले चलते हैं। आपको क्या करा था, क्या लेंगे वो लेंगे। और पैसे कितने हैं अभी, पैसे सचमुच कम लग रहे हैं। खरीद पाते हैं तो भैया दे पाऊंगा मैं यार, कम है पैसे कमाने पड़ेंगे। मुझे लगा बहुत है मेरे पास यार, 20 लाख होंगे, बहुत कर से रखे हैं पैसे, क्या करूं। रेस ना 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 ना, एक और लाख करना है, 80,000 मिल जाएगा, 80,000। वीडियो बनाता हूँ तब बहुत परेशानी होती है। 10 लाख मिल जाएगा कल के दिन में 10 लाख लेकर आऊँगा। और कौन सा मिशन है जिसमें ज़्यादा पैसे मिले भाई, कोई अच्छा सा मिशन तो इसमें ज़्यादा पैसे मिले। ये सारे बड़े बड़े मिशन है, सीजन में देख लेते हैं। सीजन में कभी कल मिलेंगे, सारे पैसे कल मिलेंगे क्या। रेस करते हैं लेवल 25 पैसे, 50,000। सही है ऐसे पैसे मिलना सही है। सबसे पहले तो 2 रेस लगी कस्टम। मुझे कितना खतरनाक ग्राफिक्स दिख रहे हैं।
मैंने जो भी अभी दिख रही है ना, ये GTA 5 की रियल लाइफ लाइट वाली ग्राफिक्स, उसको मैंने कम करना है ना। कस्टम में जाओ, यहाँ पे ना ये वाला था ना, ये वाला नहीं था, ये नहीं है, ये था। अब देख लो कैसा हो गया। मुझे इसको मैं लगा कर सुपर एम के को चलाएंगे अभी तो। MK5 इसकी रात तो साउंड मस्त है ना। आपको मेरी वीडियो यहाँ तक अच्छी लग रही है पर रेस मैं काम पे जा रहा हूँ, वहाँ पे जाना है तो रेस पागल हूँ ना रेस की जगह पे तो अच्छी है। इस बार हम लगाएंगे अपनी मर्सिडीज GT। सब शौक करेंगे इसको देखो। भाई इतनी भैया इतनी महंगी गाड़ी, ये पूरी होएगी 50 लाख की। बहुत मैंने ना 3 करोड़ की मारी थे एक दिन तो। पता नहीं किसी ने मजा आएगी करनी क्या हुआ कल आपने गाड़ी वो भी नोट इंटरनेट करा रहा था बस। नहीं मोबाइल ये था तो कैसे क्या हो गया एकदम से, पता नहीं क्या हुआ। पहले मेरा मोबाइल लैग हुआ, लैग होने का भी होने लग गया। ये क्या हो रहा है भाई साहब रहने उधर उड़ा के वापस मिलता हूँ गाइस शायद से। गाइस मैं ड्राइजन उड़ा के चला लिया, पता नहीं क्या हुआ था। इस गेम तो मजेदार है। अब हम सबसे ये 35 लाख की, ये देखो 14 लाख की।
गाइस अभी तो मैंने गेम में लिया पोर्स। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे, मैं मेरी रियल लाइफ में भी पोर्स ले सकता हूँ और सुपर ऐप के फ़ोन भी ले सकता हूँ, कुछ भी ले सकता हूँ। आप सब्सक्राइब करोगे तो सब्सक्राइब करो। मैं धीरे धीरे करके अपना व्लॉग चैनल भी खोल लूँगा, इसके अंदर आप बहुत सारी मजे करेंगे और सब। तो है पोर्स यार, आपको लुक देखो, लुक वाइज मॉडिफाइड कर ले, अच्छी लगेगी। एक आइडिया फिर इसको मॉडिफाई थोड़ा सा और करना है। फिर इसका पर ये कलर करते हैं मेरा स्काई। अब ये क्या कहते हैं, ये टायर करे अलग लुक शीशे। आप बताना कौन सा कलर भी करूँ। एक बार तो मैं ऐसे रखूँगा अपनी पोस्ट को। हम स्टिकर्स भी लगाएंगे पोस्ट में। आप बताओगे तो एक बार तो कुछ नहीं करना, अपनी पोस्ट बहुत अच्छी लगती है ऐसे ही। इसलिए चलो अब हम इसकी टॉप स्पीड भी टेस्ट करेंगे। अब लग रही है ना लुक पोस्ट की, देखो बहुत सही है। अब लग रही है अच्छा मारती है, स्पीड देखो मैंने मॉडिफाई कितनी कितनी कराई। हाईवे पर जाए, हाईवे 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 का क्या जब वो मारेगा रिवर्स स्पीड 80 सही है, बहुत अच्छी है। 1 2 3 है। मैं हाईवे पे तो आ चुका हूँ। टॉप स्पीड टेस्ट करने के लिए ये गई सीधा 300। वही है स्पोर्ट्स की तो इसी बात है, ये मॉडिफाइड भी काम नहीं है। अब देखो मैं ये गई 250। ये दो गियर है के लिए 207 इसकी हाईएस्ट स्पीड मैक्स है 265। टॉप स्पीड जो ब्रेक है मजा। गाइस इस वीडियो की एंडिंग हो रही है अपनी कोर्स से बाय, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। पूरे बल 1 घंटे आधे घंटे की इसको तोड़ के